एक आदमी की रीढ़ की हड्डी में अचानक अजीब बदलाव आने लगा। वो दर्द में धीरे धीरे अपना हाथ ऊपर उठाता है। सामने दिखता है कि कदियांग की बाईं बांह सुपर स्पीड में फूल रही है। उसके पूरे शरीर की हड्डियां त्वचा को चीरती हुई बाहर निकलने लगती हैं। लोग इतने डर जाते हैं कि उनकी पैंट भी गीले हो जाती है। सब घबराकर धीरे धीरे मगर तेजी से पीछे हटने लगते हैं। अपनी गर्लफ्रेंड को नुकसान न पहुंचे इसलिए कन्यांग तुरंत उठकर दूर की ओर भागने लगता है, लेकिन तेज दर्द की वजह से वो बार बार जमीन पर गिरने लगता है। लोगों की डरी हुई नजरों के सामने वो एक भयानक जीव में बदल जाता है। इसके बाद वो गुब्बारे की तरह हवा में तैरने लगता है। और ठीक तभी जब लोग समझ नहीं पा रहे होते कि क्या करें, सांग बियाओ के हाथ से गलती से उसका बेसबॉल बैट गिर जाता है।